जंगल में दो शेर रहते थे, शेरू और भालू। दोनों ताकतवर थे और हमेशा एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करते थे। एक दिन एक भूखा और थका हुआ कुत्ता मोती जंगल में आ गया। शेरू और भालू ने पहले उसे भगाना चाहा, लेकिन फिर दया आ गई और उसे थोड़ा खाना दे दिया। अगले दिन एक शिकारी आया और दोनों शेर जाल में फंस गए। वो जोर जोर से दहाड़ने लगे, पर कोई मदद के लिए नहीं आया। तभी मोती आया। उसने अपने छोटे छोटे दांतों से जाल काटा और दोनों शेरों को आजाद किया। हैरान शेरू ने पूछा, तूने हमारी मदद क्यों की? मोती मुस्कुराया और बोला, दोस्ती दिल से होती है, ताकत से नहीं। उस दिन के बाद तीनों अच्छे दोस्त बन गए। सीख, मॉरल, कभी किसी को छोटा मत समझो। सच्चा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में साथ दे।